Hi, good morning. We are Aspire IAS and we are bringing Focus Interview Program series. It is for the students who are preparing for the interview in 2020. And today, the topic of discussion is Economic Survey 1920. I know it's a 600-page document and you must be scared of reading it at this point in time because you have your mock interviews aligned, you have to brush up your current affairs, and you have a lot on your mind right now. But because we want you to be relaxed and be happy throughout this journey of preparation for the interview, that's why we are bringing you a summary of the economic survey. We want to share your burden and we want to relieve you all of your pains. That is why we have summarized the economic survey in just 27 slides. So let's begin. Focus Interview Program 2020 by Aspire IAS. Economic Survey. So today we are going to discuss the first volume with you and simultaneously, subsequently, we'll bring out the second volume. To make the most of this particular lecture, I hope that you follow a few instructions. First, you should have a pen and a paper in your hand so that you can take down the notes. It's very important to take down the notes simultaneously because what I'll be speaking from my mouth may not be available in any other document. So the examples and the correlation may not be available easily. That is why you take the notes of this lecture. Second, you must revise all the important concepts simultaneously. So for example, we are dealing with banking chapter. First, you can revise your own notes. Then you can listen to our lecture. You can pause the video in between and then you can continue later. Third, answer the probable questions. For you, we have aligned for each chapter what probable questions may be asked for to you in the interview. So you must answer those probable questions yourself first. See what is your opinion and then you listen to our answer. If it matches, well and good. If it doesn't, then you can probably align your answer with us. Fourth, do not belong to any ideological grouping while assessing the economic survey. Mind you, this economic survey is more liberal in its approach and it promotes market economy, open market economy. So for you to appreciate this economic survey in a rational manner, it's very important that you do not belong to any ideological grouping, either leftist or rightist. And you must have a positive attitude. Because your interview is not your interview, it's a personality test. And your personality should be positive. You should be smiling across your interview. That is why it's very important and we've put it in the instructions. Let's begin. I know you are excited. Economic survey. What is economic survey? It's a document that tells you about the understanding, thinking and the following of the Indian economy. It is presented every year by the Chief Economic Advisor a day before the Union Budget is presented. It's presented in two volumes. Volume 1 is giving you new concepts and the new vision about the Indian economy. And the volume 2 is telling you about the annual performance appraisal of the Indian economy in 10 aspects. So let's begin with the volume 1. The economic survey is set up in a background, and that background is very important for you to understand because if you do not have the background, then you will be just mugging up the data. An economic survey is full of graphs and charts and those numbers, they can scare you away. But if you have the background in place, you would know exactly what you have to read and you would know what exactly is in place, what is out of place. So current economic scenario is that there is a global growth slowdown and the entire world is suffering from a severe slowdown worse than it was in 2008. Second, in our economy, in Indian economy, there has been a slowdown in the investments and the corporate investments, the household investments and the corporate investments. And it has been continuing since 2013. Third, there is a steep decline in the private consumption. As you must have seen the private final consumption expenditure survey recently, it tells that it is worse in the 45 years. It's the slowest. Then we are suffering from high rate of unemployment. The market sentiments on the indices are going opposite to where the the economy is going right now. So the market actually is at its peak. So that is an anomaly and that is
that may be a question in your interview also, that why is it that the economic, the indices, the Sensex and the Nifty, they are at their high, but the economy is at its low. So what is the reason? It is the market sentiment. Then we are having low prices of the oil globally. And there are multiple other economic scenario which we will discuss in the second volume, because second volume is full of economic analysis and performance appraisal. The first volume is giving us 11 chapters, and those 11 chapters are having 10 new ideas. This is nothing but the index of the economic survey volume 1. Economic survey is talking about wealth creation. You must remember that on the 15th of August, the Independence Day speech, Prime Minister said that wealth cannot be distributed till the time it is not created. So wealth creation is a very important aspect of our economy right now. And wealth, how is wealth created? What is wealth? Wealth is nothing but your assets, what you are owning. So how can wealth be created? The economic survey says when the hand of market and when the hand of trust, both of them come together, then only we can create wealth in the economy and we can actually distribute that wealth equitably. So that is the fundamental idea behind your economic survey, and this idea has been elaborated in the different chapters. First is entrepreneurship and wealth creation at the grassroots level. So now we are talking about the grassroots level and promoting startups, entrepreneurship, new firms in the districts, in the villages, in the local areas, and that can actually create wealth for the entire economy. So instead of going for growth pole model as we had earlier envisaged during the planning period, now we are going for growth point model. Then pro-business policies. Pro-business policies, we want to promote business, we want to promote enterprise. We do not want to curb anybody and we do not want to control the freedom of anybody. So going for economic freedom is another chapter and another idea. Then eliminate anachronistic government interventions. Sometimes the government is intervening needlessly. So economic survey suggests that government should limit its intervention into the economic interactions, and it must only intervene when it is absolutely necessary. New idea is coming in the form of Assemble in India. Earlier we used to only have Make in India, but now we have Assemble in India also. Assemble in India is nothing but promoting labor intensive exports in the market. Then ease of doing business. It's a very important topic and a very hot topic right now because we are progressing very well on the indices. So ease of doing business is another topic of discussion. And in India, doing business is actually a major point of contention always. It's not difficult to start a business. You can start business always, but it is very difficult to continue your business and sustain your business in India. That is why ease of doing business is important topic of discussion. Then, how can we revive the public sector banks? Economic survey has given us technology and some amount of incentives to the employees as two main strategies for reviving the public sector banks and making them competitive to the private sector banks. Another important topic is NBFC sector, non-banking financial company. And after the liquidity crunch of 2018, this has become the mainstay of the discussion among the economists, how we can revive the NBFC sector, because this is one of those sectors that is very important for our socio-economic development. Yeah, our infrastructure, our microfinance institutions, peer-to-peer lending, and all these shadow banks are actually going for socio-economic development in our country, and this is creating socio-economic wealth. Then disinvestment. After the BPCL disinvestment, this is a major topic of debate, and all the newspapers are full of articles countering or favoring. So this is one of the ideas that economic survey has also discussed. GDP growth rate of India is not overstated, because GDP growth rate is right now, the data is under question mark, and making economics common man friendly, the economic survey has given us a new terminology by the name of Thalinomics. So this is broadly the idea about the economic survey. And when you're revising the volume 1, I urge you to use this slide only to revise your entire economic survey volume 1. So moving on, the first chapter, it talks about wealth creation. What is wealth? As we discussed, wealth is nothing but the assets.
the tangible assets and the intangible assets that you have. Your tangible assets will be your land, your gold or anything that you're owning. Even your TV, fridge, all of these are assets that you're owning. The intangible assets will be something like your intellectual property rights, the patents that we are having. So all of these are intangible assets. Even the human capital of India is an intangible asset. So wealth is nothing but when we are having the tangible and the intangible assets, we can see the wealth at the individual level, at the community level, and at the country level. So wealth creation. How is wealth created? The wealth is created when we are doing ethical business. The economic survey has assessed the Fortune 500 companies, and it has come out that the companies who are ethical in their conduct, they're actually maximizing the wealth. Now, what is maximization of wealth? It is not your own profit. You're not filling your own profit, your own pockets with profit. Instead, wealth maximization means when you and your business is actually helping the entire value chain in growing and developing. For example, if you are an enterprise, you are employing your people in your enterprise, then you are paying them good amount of wages so that they also can develop. If you are buying something from your suppliers, you are paying them good amount of money in order to develop them also. You are giving good quality products to your consumers, you are paying your taxes on time, and you are doing everything right ethically. So that is wealth maximization. And this is what the economic survey is actually promoting. Economic survey says that we must maximize the wealth by making the market free and by ensuring trust on the other hand. Unethical businesses, however, are leading to wealth deterioration. So there is a need that we can now curb the unethical business practices. And the economic survey says that unethical business practices first can be eliminated by doing away with the information asymmetry. Now, what is information asymmetry? For example, you know that you know a certain person who can help you buy a land in a certain place at a very cheaper cost because he has political connections. But your friend does not know that person. Now when you are buying the land, you will be buying the land from your friend through your connections. You will get at a very low price, but your friend, if he will be buying that land, he will get at a higher price. This is information asymmetry. Not everybody is having equal opportunity. So that is unethical business practice, and we must curb it because it leads to wealth deterioration. It leads to wealth deterioration. So that is one way of doing away with unethical business practices. The second important thing that they said was enhancing the quality of supervision. It's not just about supervision. You can be a supervisor, you can be sitting at a place, but you are not actually supervising. That is what happened under the nose of RBI. NBFC crisis happened under the nose of RBI. The bank NPA crisis happened a few years ago. So supervision is not sufficient unless and until it is more qualitative. So qualitative supervision is another thing. And the third important thing which we are adding from our side is to break the nexus. If you break the nexus between politicians, bureaucrats, private businessmen, the NGOs, and as well as the mafia, if we break this nexus, automatically the ethical business practices will start, and that will lead to wealth creation. Now, to understand this chapter in a very crux format, we will tell you that how economic survey is now suggesting that we attach the principles of preamble to the economy. What does preamble say? It talks about justice, it talks about equality of status and of opportunity, it talks about liberty, of freedom and expression, it talks about the fraternity, unity and integrity. These are the principles on which our economy must stay now. It is right time that we can promote moral code of conduct, ethical code of conduct for the business people so that they can self-regulate themselves. You must be remembering that in the past, in the community businesses, the community used to manage and they used to control and regulate the behavior of their own peer group. So nobody used to go haywire. There was no moral hazard. Especially
This was important in all the businesses. But now what is happening is people are going towards individualism. They are going towards कि पहले मैं अपना काम कर लेता हूँ फिर बाकी दुनिया का भाड़ में जाए, है ना। ऐसे ही आइडियोलॉजी हमारे देश के अंदर आ चुकी है, हमारी इकोनॉमी इस वजह से आज बहुत ज्यादा डिटीरियोरेट कर गई है। तो ये चीज हमें कर्व करनी है, हमें प्रियम्बल के प्रिंसिपल्स को इकोनॉमी में लेकर आना है ताकि हम वेल्थ जनरेट कर सके। इनविजिबल हैंड का मतलब है लिबरलाइजेशन, ओपन मार्केट। हैंड ऑफ ट्रस्ट का मतलब है एथिकल प्रैक्टिसेस, गवर्नेंस एंड नॉट इंडिविजुअलिज्म बट कलेक्टिविज्म। इकोनॉमिक सर्वे ने बताया कि जो अभी लोन डिफॉल्टर वाला केस है, उन्होंने एग्जांपल दिया जो लोन डिफॉल्टर्स हुए किंगफिशर का, विजय माल्या का, तो उसके कारण दूसरे लोगों को, द अदर पीपल हु वर बोरोइंग द मनी, दे आल्सो सफर्ड अ ह्यूज सेटबैक बिकॉज द बैंक्स नाउ बिकेम मोर रिस्क एवर्स। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, बैंक्स शुड ट्रीट विजय माल्या, किंगफिशर, नीरव मोदी सेपरेटली एंड दे शुड कंसिडर अदर ऑनेस्ट पीपल सेपरेटली। तो इन ऑनेस्ट लोगों के ऊपर किसी भी तरीके से ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, इनको किसी भी तरीके से डिसएडवांटेज नहीं होना चाहिए। दैट इज वॉट इज हैंड ऑफ ट्रस्ट। नाउ वॉट आर द स्ट्रेंथ्स एंड द वीकनेसेस ऑफ द मार्केट। द मार्केट कैन एंश्योर दैट प्राइसेस आर केप्ट इन चेक, the resources are used efficiently in the economy, even the market can ensure encouraging the innovation, it can increase the consumer choices, it can create wealth. But market cannot, what the market cannot do, it cannot provide the public goods, it cannot prevent the abuse of monopoly power, even it cannot internalize the externalities. आप ये expect नहीं कर सकते कि अगर एक thermal power plant pollution फैला रहा है तो उसके पास कोई incentive नहीं है कि वो pollution को control भी करे। तो market कभी भी ensure नहीं कर सकता कि pollution control हो। ये pollution कौन control कर सकता है? Good governance से control हो सकता है, CPCB, SPCB जैसी body से control हो सकता है। Overcome the information asymmetry and distribute the wealth equitably, even it cannot promote ethical practices. तो इस चैप्टर का क्रक्स क्या है? इस चैप्टर का क्रक्स ये है कि हम चाहते हैं कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप जैसा मॉडल है जहां पे लोग आपस में ही एक दूसरे को रेगुलेट करते हैं, जैसा अब हम फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू लेकर आ रहे हैं, हम रेगुलेशन कम से कम करना चाहते हैं एंड हम ज्यादा से ज्यादा मार्केट को फ्री करना चाहते हैं एंड साथ ही साथ कोड ऑफ कंडक्ट एंड मॉरल कोड ऑफ एथिक्स को प्रमोट करना चाहते हैं, जिससे कि इकोनॉमी खुद ब खुद ही अच्छी तरह काम करे एंड वेल्थ इक्विटेबली जनरेट हो। तो ये हमारे फर्स्ट चैप्टर का समरी है। व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चंस मे बी आस्क्ड फ्रॉम यू इन चैप्टर वन इज पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स ऑफ लिबरलाइजेशन सिंस 1991। तो 1991 से अभी तक हमारे इकोनॉमी को लिबरलाइजेशन से क्या फायदा हुआ, इसको आप प्रिपेयर कीजिए खुद से। हाउ वी कैन रिवाइव द फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर, इसके बारे में आप जान सकते हैं। तो आप अपने आंसर सोचिए इन सब क्वेश्चंस के लिए, आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं यहां पे, पहले आप आंसर सोचिए फिर हम आपको आंसर बता देते हैं। तो हाउ वी कैन रिवाइव द फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर इज टू रिवाइव द ट्रस्ट एंड टू गिव पीपल प्रीमियम ऑफ ऑनेस्टी। आज तक हमारी इकोनॉमी के अंदर प्रीमियम ऑन डिसऑनेस्टी चलता था, लेकिन अब टाइम आ गया कि हम प्रीमियम ऑन ऑनेस्टी दें। इसी चीज को बोला गया नज इकोनॉमिक्स भी, कि जहां पे हम लोगों को अच्छा काम करने के लिए रिवॉर्ड देते हैं। तीसरा हो गया, डू यू थिंक दैट वी शुड गो बैक टू द स्टेट कंट्रोल्ड इकोनॉमी। तो इसके अंदर आपको एक रैशनल व्यू लेना पड़ेगा कि कंट्रोल्ड नहीं चाहिए हमें, हमें चाहिए रेगुलेटेड, गुड गवर्नेंस, हमें गुड गवर्नेंस चाहिए, कंट्रोल नहीं चाहिए। कंट्रोल हमारे लिए बहुत हानिकारक है, हमें कंट्रोल नहीं चाहिए। बिगेस्ट प्रॉब्लम ऑफ द इंडियन इकोनॉमी इज इनइक्वालिटी, रिच वर्सेस पुअर, बिग फर्म, स्मॉल फर्म, ये सारी इनइक्वालिटीज जब तक हमारी इंडियन इकोनॉमी में रहेगी तो करप्शन रहेगा, नेक्सस रहेगा एंड इसको कभी भी बीट नहीं किया जा सकता। रोल ऑफ एथिक्स इन इकोनॉमी, तो आप प्रियम्बल के प्रिंसिपल्स लीजिए, इकोनॉमी के साथ एसोसिएट कीजिए, एग्जाम्पल्स दीजिए, इंटरव्यू बोर्ड इंप्रेस हो जाएगा। डू यू थिंक दैट गवर्नमेंट शुड एग्जिट ऑल द सेक्टर्स एंड प्राइवेटाइज एवरीथिंग, तो इसके अंदर आपको बहुत ही रैशनली सोचना है, आपको डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में सोचना है, प्राइवेट प्लेयर्स की जो अच्छी स्ट्रेंथ्स है उनके बारे में सोचना है एंड क्या मार्केट नहीं कर सकता इसके बारे में भी आपको सोच के आंसर देना है। तो ये ब्रॉडली हमने डिस्कस कर लिया है, आप इसके आंसर्स प्रिपेयर कर लीजिए। सेकेंड हम आते हैं वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर, सेकेंड चैप्टर इज अबाउट द ग्रास रूट्स, इट्स अबाउट एंटरप्रेन्योरशिप एट ग्रास रूट लेवल। तो एक डिस्ट्रिक्ट कभी भी अपने कॉमर्स के बगैर नहीं चल सकती,
अगर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर कारोबार अच्छा नहीं है, कारोबार यानी एंटरप्राइज नहीं है अच्छी, तो उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर आप चाहे कितना ही डेवलपमेंट वर्क करने की कोशिश कीजिए, लोग कभी भी डेवलप नहीं हो सकते हैं। हमने 1971 के बाद लोगों को, पुअर पीपल को स्पेशली, अपने ऊपर डिपेंडेंट बना लिया। गवर्नमेंट ने खूब सब्सिडी दी, हर किसी तरीके से उन्हें अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाने की कोशिश करी, पावर्टी एलिविएशन के बारे में बात करी, ना कि पावर्टी एलिमिनेशन के बारे में। एंड इससे लोगों का एम्पावरमेंट नहीं हुआ, वो हम पे ही डिपेंडेंट बनते चले गए, यानी कि गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट बनते चले गए। एंड इससे लोगों के अंदर आज तक स्वाभिमान, स्वयं सिद्धा और स्वावलंबन जैसी इक्वालिटीज नहीं आई। तो इकोनॉमिक सर्वे कहता है कि अगर हमें वेल्थ क्रिएशन करनी है एट द ग्रास रूट लेवल, अगर हमें एसेट्स जनरेट करना है, तो हमें कम्युनिटी को साथ में लेकर चलना पड़ेगा। उस कम्युनिटी के अंदर जो लोग चाहते हैं कि हम अपना बिजनेस करें, अपनी खुद का स्टार्टअप करें, उन्हें प्रमोट करना चाहिए। और ये आपकी ड्यूटी बनेगी जब आप आईएएस ऑफिसर बनते हैं, अपनी डिस्ट्रिक्ट्स में जाते हैं, जब आप सिविल सर्वेंट बनते हैं, तो आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो कारोबार है उसे बढ़ाने के लिए स्ट्रैटेजीज डिजाइन करनी पड़ेगी। क्योंकि जब कारोबार अच्छा चलेगा तो ऑटोमेटिकली पूरी की पूरी व्यवस्था अच्छी चलेगी, लोग सरकार से खुश रहेंगे, एजुकेशन के लिए अपने बच्चों को भेजेंगे स्कूल में, हेल्थ के लिए पैसे जुगाड़ सकते हैं, वो हेल्थ चेकअप करवाएंगे अपना, जो ओल्ड एज होंगे, विमेन होंगी, वो सब एम्पावर होंगे। तो इसलिए जब तक आप इकोनॉमी को अच्छा नहीं करोगे एक लोकल लेवल पे, तो ऑटोमेटिकली वो पूरी अर्थव्यवस्था क्या हो जाएगी, हिल जाएगी। तो इसलिए इकोनॉमी इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो फर्स्ट टाइम द एनालिसिस हैज बीन डन एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल रिगार्डिंग द न्यू फर्म्स दैट हैव बीन क्रिएटेड। इकोनॉमिक सर्वे ने कुछ डेटा दिया रिगार्डिंग द इंक्रीज, 10% इंक्रीज इन न्यू फर्म्स इज एक्चुअली लीडिंग टू 1.8% इंक्रीज इन द जीडीपी। सो यू कैन सी दैट इट इज लीडिंग टू 18% ऑफ डायरेक्ट इंपैक्ट ऑन द जीडीपी। सो दिस इज अ वेरी गुड थिंग, यू मस्ट ऑल्सो वर्क टुवर्ड्स इट। एंड वी मस्ट प्रमोट स्टार्टअप्स, वी मस्ट प्रमोट न्यू एंटरप्रेन्योर्स, द यूथ टू टेक अप न्यू, मेक न्यू फर्म्स। So here I can tell you a little about the differentiation or the I must say disadvantage in terms of the approach that economic survey has used. So they've only looked at the companies that have been formed. उन्होंने सिर्फ किसकी तरफ ध्यान दिया, companies की तरफ। उन्होंने proprietorship concern, लाला type of organizations, इनको नहीं देखा, partnerships को नहीं देखा। तो ये थोड़े से कुछ disadvantages हैं जो कि आप उसके अंदर कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इकोनॉमिक सर्वे के अंदर ग्रास रूट लेवल पे बात करी गई, तो आप बता सकते हैं कि सर उसके अंदर उन्होंने काफी अनऑर्गेनाइज सेक्टर को नहीं इंक्लूड किया है। नाउ व्हाट आर द डिटरमिनेंट्स, तो इकोनॉमिक सर्वे ने 5 डिटरमिनेंट्स हाईलाइट किए। सबसे पहला पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स, पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स में उस पॉपुलेशन से आपको लेबर मिलती है, तो लेबर के स्किल्स कैसे है, उनको क्या एजुकेटेड है या नहीं है। दूसरा कि मार्केट, अगर आप कहीं पे अपना बिजनेस खोलते हैं तो आपको ये देखना होगा कि वहां के लोगों का टेस्ट कैसा है, उनकी परचेजिंग पावर कैसी है, तो इस वजह से मार्केट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। थर्ड कि क्या वहां के लोग एंटी बिजनेस है या वो प्रो बिजनेस है, तो आपको ये भी देखना पड़ेगा। लोगों का सेंटिमेंट कैसा है, वहां के कास्ट क्लास बायस कैसे हैं, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन कैसी है, क्योंकि डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन अगर बहुत ज्यादा होगी तो आपके लिए लैंड बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा, द लेबर वुड ऑल्सो बिकम वेरी एक्सपेंसिव। सो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन शुड बी रीजनेबल, एंड इफ यू आर ओपनिंग योर बिजनेस इन दिल्ली इट विल कॉस्ट यू मोर, इफ यू आर ओपनिंग योर बिजनेस लेट्स से अराउंड दिल्ली इन द विलेजेस इट विल कॉस्ट यू लेस। सो डेंसिटी। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक इज फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, डू यू हैव राइट रोड्स, रेलवे कनेक्टिविटी, आपके पास क्या एयरपोर्ट कनेक्टिविटी है या नहीं है, हर तरीके से फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, वाटर की फैसिलिटी है, इलेक्ट्रिसिटी है नहीं है, सो ऑल ऑफ दीज आर फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर। आई वुड ऐड टू मोर थिंग्स हियर, नाउ इज डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, बिकॉज द एंटायर इकोनॉमी इज नाउ बिकमिंग डिजिटल इकोनॉमी। सो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर, बैंक्स, एनबीएफसीज, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस, क्या ये वहां पे अवेलेबल है, तो ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट है एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी का। थर्ड इज रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, क्या आपकी पॉलिसीज, क्या जो गवर्नमेंट ने उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर पॉलिसीज बनाई है, क्या वो फेवरेबल है बिजनेस को कंटिन्यू करने के लिए। लेबर रिफॉर्म्स, लैंड रिफॉर्म्स, टैक्स रिफॉर्म्स, IPR, intellectual property rights related protection, these all are the regulatory framework, and whether these are favorable to the business or not, that will determine whether the entrepreneurial activity is profitable or not.
agglomeration of economies. Another very important part, agglomeration of economies concept हम planning में शुरू से ही लेकर आए हैं, जब हमने second 5-year plan में agglomeration of economies and economies of scale के बारे में बात करी. Agglomeration of economies का example लेते हैं. आप राजेंद्र नगर के अंदर अगर रहते हैं तो आपको पता होगा एक कोचिंग सेंटर है. क्या वो कोचिंग सेंटर अकेले सर्वाइव कर सकता है? बिल्कुल नहीं. कोचिंग सेंटर के साथ में यू ऑल्सो नीड गुड अमाउंट ऑफ स्टेशनरी, यू नीड गुड अमाउंट ऑफ टेक्स्ट बुक्स, यू नीड समथिंग फॉर ट्रेवलिंग, सो ई रिक्शा शुड ऑल्सो बी देयर. यू ऑल्सो नीड सम फूड जॉइंट्स. आप घर पे थोड़ी खाते रहेंगे रोज. तो ये सारी एग्लोमरेशन ऑफ इकोनॉमीज है जहां पर एक कोचिंग सेंटर ने पूरे इकोसिस्टम को क्या किया, डेवलप किया. तो अगर ये इकोसिस्टम है अच्छा तो आपका बिजनेस थ्राइव करेगा, अगर ये इकोसिस्टम अच्छा नहीं है तो आपका बिजनेस थ्राइव नहीं करेगा. तो ये एग्लोमरेशन ऑफ इकोनॉमीज हो गई. देन सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, एजुकेशन, सैनिटेशन, सुवेज मैनेजमेंट, इवन वेस्ट मैनेजमेंट, हर तरीके से आपका सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर शुड बी गुड इनफ. तो ये सारी चीजें हो गई रिगार्डिंग हाउ वी कैन प्रमोट द एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी इन अ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट. देन व्हाट वर द फ्यू ऑब्जर्वेशंस बाय द इकोनॉमिक सर्वे रिगार्डिंग द एंटरप्रेन्योरशिप एट ग्रास रूट लेवल. दे आइडेंटिफाइड दैट इफ अ पर्टिकुलर पर्सन इज एजुकेटेड मोर, तो ही इज मोर लाइकली टू अंडरटेक एन एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी. यानी कि अगर आप ज्यादा पढ़े लिखे हैं सो यू आर मोर लाइकली टू डू अ बिजनेस, ना कि आप जॉब में जाओगे. दूसरा उन्होंने बताया कि आजकल जो नए बिजनेसेस आ रहे हैं दे आर मोर कमिंग इनटू द सर्विसेज सेक्टर, एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रीज में नहीं आ रहे. किस में आ रहे हैं? सर्विसेज में आ रहे हैं. तो सर्विसेज सेक्टर में, लेकिन माइंड यू दिस इज एक्चुअली गुड फॉर द इकोनॉमी. आस्क व्हाई? बिकॉज पहले क्या होता था सर्विस सेक्टर में, कॉल सेंटर, बीपीओ, केपीओ, जहां पे सिर्फ लोगों को ह्यूमन रिसोर्स को यूज किया जाता था, थ्रू यूज एंड थ्रू की फिलॉसफी चलती थी, कोई प्रोडक्टिव एक्टिविटी नहीं थी. लेकिन आज जो हमारे यहां पे सर्विसेज सेक्टर खुल रहा है वो एग्रीटेक, फिनटेक, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आईओटी, इन सब के अंदर हमारा सर्विसेज सेक्टर बूम कर रहा है. तो ये कहीं ना कहीं हमारे एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री के लिए बहुत अच्छी बात है. एंड ऐसी एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी को हमें जरूर प्रमोट करना चाहिए. इवन वी व्हेन वी वांट टू शिफ्ट लेबर फ्रॉम एग्रीकल्चर टू द अदर सेक्टर्स, आई थिंक दिस इज द प्लेस वेयर वी शुड टारगेट. ये सारी सेक्टर्स को प्रमोट करना चाहिए. इवन आपसे अगर यूपीएससी के अंदर, यूपीएससी वो आपसे बोर्ड पूछता है कि अगर आप यूपीएससी नहीं कर रहे होते तो आप क्या कर रहे होते, सो यू शुड ऑलवेज से कि सर मैं अपना एक एंटरप्रेन्योरियल वेंचर खोलता. क्योंकि इससे आपकी जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है, आपकी जो डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी है, आपका खुद के ऊपर जो कॉन्फिडेंस है, ये झलकता है. जरूरी नहीं कि आपके पास कोई बिजनेस प्लान हो, लेकिन अगर आप एक एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी करने के लिए कॉन्फिडेंटली बताते हो तो वो आपसे जरूर इंप्रेस होते हैं. देन रीजनल इम्बैलेंसेस इन एंटरप्रेन्योरशिप. थर्ड जो उन्होंने ऑब्जर्वेशन करी दैट वॉज हाउ इज द रीजनल इम्बैलेंसिंग इम्बैलेंसेस लीडिंग. तो इन्होंने बताया कि नॉर्थ ईस्ट का बच्चा नॉर्थ ईस्ट के अंदर बिजनेस खोलने की बजाय बैंगलोर में या दिल्ली में आके बिजनेस खोलता है. क्यों? क्योंकि वहां पे उसे वो इकोसिस्टम नहीं मिला, वो जो हमने पहले डिटर्मिनेंट्स डिस्कस किए थे वो उन्हें वहां पे नहीं मिले. तो जाहिर सी बात है कि वो इंडिया, यहाँ बड़े शहरों में आकर ही अपना बिजनेस खोलेगा. तो ये जो रीजनल इम्बैलेंसेज है, ये आज कहीं ना कहीं हमारी स्टेट पॉलिसीज एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण बढ़ रहा है. तो हमें इन सेक्टर्स पे बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है, इनको अच्छा करने की जरूरत है ताकि रीजनल प्लानिंग अच्छी तरह हो सके. नाउ व्हाट आर द क्वेश्चंस दैट मे बी आस्क्ड टू यू? फर्स्ट, हाउ वी कैन जनरेट द एम्प्लॉयमेंट एट द लोकल लेवल. सेकंड, गवर्नमेंट पॉलिसीज दैट आर वर्किंग फॉर डिसेंट्रलाइजिंग द इकोनॉमी. ऐसी कौन सी गवर्नमेंट पॉलिसीज है जो डिसेंट्रलाइज कर रही है? आप इंडिया यू बुक से पढ़ सकते हैं, वैसे स्फूर्ति, आर्या एंड अलग अलग तरीके से. स्टार्टअप इंडिया इज ऑल्सो वर्किंग टुवर्ड्स इट, अटल इनोवेशन मिशन इज ऑल्सो देयर. तो डिसेंट्रलाइज कर रहे हैं, ये ग्रोथ पॉइंट की तरफ जा रहे हैं. इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स भी कहीं ना कहीं डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ मूव कर रहे हैं, तो आप उसके बारे में भी बता सकते हैं. देन इफ नॉट यूपीएससी देन वॉट? देन वेयर वुड यू सेट अप योर बिजनेस? आप कहां पे अपना बिजनेस सेटअप करने का सोचोगे? तो इसके आप डिटर्मिनेंस देख सकते हैं, उससे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं. आपसे अगर किसी डिस्ट्रिक्ट के बारे में पूछा जाए कि यहाँ पे कौन सा बिजनेस शुरू करना चाहिए, तो आप पहले अपनी मैपिंग से अपना ज्योग्राफी रिवाइज करिए कि यहाँ पे किस तरीके के रिसोर्सेज मिलते हैं एंड किस तरीके की लेबर है, पॉपुलेशन है, उसके हिसाब से आप अपना आंसर दीजिए. तो आपका आंसर दूसरों से बहुत अलग हो जाएगा. यू विल स्टैंड आउट फ्रॉम द क्राउड. What is the one most important thing for a district? It is commerce, enterprise.
जब लोग अच्छा कमाएंगे तो वो अच्छी तरह रहेंगे, अगर लोग अच्छा कमाएंगे नहीं तो वो अच्छी तरह नहीं रहेंगे, आप कितनी ही कोशिश कर लो. Then third chapter and a very important chapter is pro-business versus pro-crony. Pro-business, जैसा कि क्या होता है कि हम entrepreneurial activity को promote करें. Entrepreneurial activity होती क्या है? एक बहुत ही common word है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता. Entrepreneur मतलब जो एक आदमी risk लेता है, जो एक change लेकर आने की कोशिश करता है, जो innovation करता है, जो नए तरीके से चीजें करने की कोशिश करता है, उसे entrepreneur बोलते हैं. तो जब हम प्रो बिजनेस पॉलिसीज की बात करते हैं, हम कहते हैं कि हम प्रमोशन को, क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन, ये एक इकोनॉमिक सर्वे का टर्म है, क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन, उस चीज को हम क्या करें, प्रमोट करें. तो प्रो बिजनेस पॉलिसीज से इनोवेशन आएगा, चेंज आएगा, एंड जो आज तक हम जिस ट्रेडिशनल तरीके से काम करते थे उसको हम हटा के एक नया क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन करना चाहते हैं, एक नए तरीके से काम करना चाहते हैं. तो प्रो बिजनेस पॉलिसीज आर वेरी गुड फॉर द इकोनॉमी बिकॉज इट हेल्प्स अस ग्रो एंड डेवलप. But pro-crony policies, they lead to incumbency and status quo. Status quo मतलब कि जिस तरीके से काम हो रहा है बस चलते जा रहा है, एक बहुत ही सरकारी तरीके से, किसी को कोई परवाह नहीं है, कोई इनिशिएटिव नहीं ले रहा, कोई रेगुलेशन नहीं है, मैनेजर जो है वो बहुत ही वीक है, एम्प्लॉयज अपने हिसाब से काम कर रहे हैं, वो pro-crony policy हो गई. एंड pro-crony policy के अंदर incumbency आ जाती है, कोई नए तरीके का इनोवेशन नहीं होता, लेकिन और कोई भी नई एक एंटरप्राइज भी नहीं आती. So this is a serious no for the economy. Pro-crony policies नहीं होनी चाहिए. लेकिन इंडिया में crony क्या होता है? Crony मतलब कि हम few businesses को ही opportunity देते हैं, बाकी businesses को हम हटा देते हैं. तो जो पुराने business houses थे सिर्फ वही पैसा कमा पाएंगे, और जो नए लोग अपना business शुरू करना चाहते हैं वो ये चीज नहीं कर पाएंगे. तो cronyism का मतलब हमने जाना, लेकिन हमारे इंडिया में दो तरीके के cronyism है. ये इकोनॉमिक सर्वे ने बताया, हमारी तरफ से आपके लिए एक एडिशन है. हमारे इंडिया में दो तरीके का क्रोनिज्म है. सबसे पहला क्रोनिज्म, जैसा कि आप जनरल पार्लांस में समझते हैं कि क्रोनिज्म की गवर्नमेंट कुछ ही बिजनेसेस को फेवर करती है, तो वो उनका कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट होता है, कुछ नेक्सस होता है. तो नेक्सस वाला जो क्रोनिज्म होता है उसे बोलते हैं कनेक्टेड क्रोनिज्म, यानी कि नेटवर्क वाला, कि हमारे कॉन्टैक्ट है, तू नहीं जानता कि मैं किसको जानता हूं, है ना, कि तू नहीं जानता मेरा बाप कौन है, ऐसे वाले जो लोग होते हैं इन्हें कनेक्टेड क्रोनिज्म के तौर पे बताया जाता है. एंड दूसरा क्रोनिज्म इज फोर्स क्रोनिज्म. ये सबसे ज्यादा खतरनाक है. दिस इज वेरी वेरी डेंजरस फॉर आर इकोनॉमी बिकॉज दिस हैज नो सोल्यूशन एक्सेप्ट द फैक्ट दैट गवर्नमेंट ब्रिंग्स सम रिफॉर्म. फोर्स क्रोनिज्म होता है दैट देयर इज नो अल्टरनेटिव. टीना मतलब देयर इज नो अल्टरनेटिव, कि आज कुछ ही बिजनेस हाउसेस के पास वो कैपेबिलिटी है, वो पोटेंशियल है, वो टेक्नोलॉजी है कि वो ये वाला काम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, और किसी के पास वो टेक्नोलॉजी है ही नहीं. तो ये जो क्रोनिज्म है ये इनइक्वालिटी को दिखाता है, इकोनॉमी की इनइक्वालिटी को दिखाता है. एंड ये सीरियस इशू है हमारी इकोनॉमी के लिए. ये दो तरीके का क्रोनिज्म है. हम कैसे क्रोनिज्म को डील कर सकते हैं, आपको कुछ एग्जाम्पल्स हम देते हैं जो कि इकोनॉमिक सर्वे में आए. उन्होंने बताया, एक तो जैसे कि हमारा बैंकिंग सेक्टर था, तो बैंकिंग सेक्टर में पहले क्रोनिज्म था, फोन पे ही लोन दे दिया जाता था और सब कुछ हो जाता था. तो ये इस तरीके का क्रोनिज्म आज हमारे पूरे पब्लिक सेक्टर बैंक्स को उससे डिटीरियोरेट कर दिया, उनकी वेल्थ को डिग्रेड कर दिया. तो ये क्रोनिज्म हमें हटाना होगा. दूसरा उन्होंने एग्जाम्पल दिया रिगार्डिंग जो हमारा आज का ये आईपीआर लॉज है. आईपीआर लॉज आर वेरी वीक. तो आईपीआर लॉज वीक होने के कारण जो नई एंटरप्राइजेस हैं उनको बड़ी एंटरप्राइजेस अब्सॉर्ब कर लेती है, उनको ये कर लेते हैं. जैसे फेसबुक, गूगल, यूट्यूब वगैरह, इनके केस में आपने देखा होगा कि ये कभी भी अपने कॉम्पिटिशन को आगे नहीं बढ़ने देते. ये भी एक तरीके का क्रोनिज्म है जो कि हमारे इकोनॉमी के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है. देन ऑफकोर्स देर इज नेक्सस एंड देर आर सेवरल अदर रीजंस फॉर क्रोनिज्म इन इंडिया. आप इसके एग्जाम्पल सोच सकते हैं. इसके एग्जाम्पल्स हम आपको जो हमारा हैंडआउट होगा उसके अंदर भी हम देंगे, तो उससे आप पढ़ सकते हैं. बट क्रोनिज्म इज वेरी वेल्थ डिटेरियरेटिंग. इसको कंट्रोल करने के लिए वी हैव अ फ्यू स्ट्रेटजीज लाइक गुड गवर्नेंस, ट्रांसपेरेंसी, पार्टिसिपेशन, कंसेंसस, देयर शुड बी इक्विटी, एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस. एंड द गुड गवर्नेंस इज कॉलिंग फॉर एथिकल गवर्नेंस एज वेल एज डिजिटल गवर्नेंस, पार्टिसिपेटरी गवर्नेंस. तो ये होना चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए आरटीआई एक्ट के थ्रू. फिर मल्टीपल, जैसे डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन करो, वहां से सिंगल विंडो से आपको पता लग जाए कि क्या है, सीपी ग्राम्स टाइप ऑफ थिंग्स, जिससे अकाउंटेबिलिटी जनरेट होगी.
है ना. तो ये सारी चीजें हमें प्रमोट करनी चाहिए रिगार्डिंग गवर्नेंस एंड ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी. देन ये तो हो गया रिगार्डिंग द कनेक्टेड क्रोनिज्म, उसको कैसे कंट्रोल करें. लेकिन स्ट्रक्चरल रिफॉर्म से हम फोर्स्ड क्रोनिज्म को कंट्रोल कर सकते हैं. फोर्स्ड क्रोनिज्म का और कोई भी सोल्यूशन नहीं है बल्कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स है. अब लैंड, लेबर, टैक्स एंड वेरियस अदर रिफॉर्म्स लेकर आओ. आज हमारे हम बात करते हैं ड्वार्फ एंटरप्राइजेस की. लास्ट इकोनॉमिक सर्वे में बोला गया तो क्यों ड्वार्फ एंटरप्राइजेस की प्रॉब्लम इमर्ज हुई, क्योंकि लेबर रेगुलेशंस अच्छे नहीं थे. ऐसा थोड़ी है कि उनके पास पोटेंशियल नहीं है, बट उन्हें डर है कि अगर हम थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो हमें न्यूमरस लेबर रेगुलेशंस के साथ डील करना पड़ेगा. सो दैट शुड नॉट बी द केस. पीपल शुड नॉट बी फियरफुल अबाउट द गवर्नमेंट एंड द रेगुलेशंस. So that change we have to bring through structural reforms. Then questions from chapter number 3. Do you think that India has been a victim of cronism? If yes, why? So we have discussed the why. And victim of cronism, bilkul hai sir. 1970s ke baad centralization aa gaya, license raj aa gaya, and government ke paas over control ho gaya, nexus build up hona shuru ho gaya. To aap bata sakte hain ki cronism has been there and it is still persisting in our economy. कभी भी आप अनऑफिशियल अगर कोई भी केस सामने नहीं आया, मान लीजिए मीडिया में रिपोर्ट नहीं हुआ या फिर कभी भी कोई जजमेंट नहीं आया, तो उसका नाम नहीं ले सकते. आप ये नहीं कह सकते कि सो एंड सो कंपनी इज अफिलिएटेड सिर्फ खुद की ओपिनियन से. ऐसा कभी मत करिएगा. दिस इज अ सीरियस लूपहोल इन योर इंटरव्यू. आप जो केसेस प्रूवन है, जैसे कैफे कॉफी डी का जो केस है, दैट इज प्रूवन केस कि वहां पे क्रोनिज्म था, उन्हें लोन्स मिल रहे थे विदाउट एनी काइंड ऑफ चेकिंग, तो आप उसका बता सकते हैं. फोन बैंकिंग बता सकते हैं बिकॉज दीज आर ऑलरेडी एडमिटेड बाय द गवर्नमेंट. लेकिन कुछ भी गलत मत बताइएगा. देन क्रोनिज्म, डू यू थिंक दैट बिजनेसमैन शुड बी अलाउड टू कंटेस्ट इलेक्शंस? सो यू विल ऑलवेज से यस. You will not be a leftist here. You will not be any CPI or anybody. You will not take any party stand. You will say, yes, sir, it's a democracy and anybody is free to contest elections. Even a few examples you can give. Nitin Gadkari, you can say. And even Kamal Nath, who is right now the chief minister of MP. He is also a businessman. Then what is the main argument against liberalization or privatization in India? So you can talk about the main argument. It is the cronism. People say that it can lead to cronism. That is why it is a big concern for us. Then opinion on various issues like net neutrality. ये बहुत बड़ा issue है, पूरे world के अंदर अभी चल रहा है, तो इसके ऊपर आपसे पूछा जा सकता है. इसके ऊपर आप अपना opinion generate करिए. हमारा ये वाला lecture सुन के आपका शायद opinion develop हुआ हो, एक rational opinion develop हुआ हो, तो उसके बारे में आप बात कर सकते हैं. Then antitrust inquiries against the big tech, Google, Facebook and YouTube type of things. Then rising wealth inequality in the economy. कि इनके ऊपर आपके आपसे पूछा जा सकता है. What is your opinion on this? Then fourth chapter is undermining markets when the government intervention is more than it helps. तो undermining markets, नाम से ही पता लग रहा है कि हमने जो फ्री मार्केट था, जो बायर सेलर साथ में आ रहे थे, उनकी इंट्रैक्शन को कहीं ना कहीं रोकने की कोशिश करी. हमने कहा नहीं नहीं नहीं, आप दोनों फ्रीली इंट्रैक्ट नहीं करोगे. गवर्नमेंट बीच में आई कि नहीं मैं बचाऊंगी, है ना. तो एज अ सेवियर गवर्नमेंट आने की कोशिश करती है. इंटेंशन अच्छी होती है गवर्नमेंट की. इकोनॉमिक सर्वे सेज दैट इन दीज केसेस, वॉट एवर इंस्टेंसेज दे हैव हाइलाइटेड, उन केसेस के अंदर गवर्नमेंट की इंटेंशन वॉज नॉट रॉन्ग, बट द वे दे एग्जीक्यूटेड इट एंड द आउटकम्स वर एडवर्स. तो ये चीज बोली गई, गवर्नमेंट की इंटरवेंशन इज हर्टिंग मोर देन इट इज हेल्पिंग. तो गवर्नमेंट इंटरवेंशन इज क्रिएटिंग मोर प्रॉब्लम. इट इज क्राउडिंग आउट द प्राइवेट इन्वेस्टमेंट. दिस इज द मेजर इशू. आज अगर हम बात करते हैं एमएसपी की, फॉर एग्जांपल, एमएसपी में क्या होता है कि गवर्नमेंट ने एमएसपी इतना हाई सेट कर दिया दैट प्राइवेट प्लेयर्स आर नॉट इन अ कंडीशन टू बाय एट दैट प्राइस. सो गवर्नमेंट इज एंडिंग अप परचेजिंग मोर देन 50% ऑफ द प्रोड्यूस इन द मार्केट. एंड व्हाट इज हैपनिंग, वो 50% लेके वो वेयर हाउसेस के अंदर स्टोर कर रहे हैं, एंड वेयर हाउसेस के अंदर फंगस लग जाता है. कवर इन प्लिंथ मेथड से उसे स्टोर किया जाता है, कोई अच्छा सीमेंटेड सिलोस नहीं बने हुए, एंड द एंटायर फूड ग्रेन स्टॉक इज गोइंग फॉर अ वेस्ट. तो ये जो फूड वेस्टिंग हो रही है, दिस इज अ मेजर प्रॉब्लम बिकॉज द गवर्नमेंट पॉलिसी वॉज नॉट राइट इन द फर्स्ट प्लेस. गवर्नमेंट ने जो एमएसपी की पॉलिसी थी उसको ठीक से एग्जीक्यूट नहीं किया. दूसरा एग्जाम्पल जो इकोनॉमिक सर्वे ने दिया, दैट वॉज रिगार्डिंग द एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट. एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट क्या कहता है कि अगर इकोनॉमी में इन्फ्लेशन हो रहा है तो आप तुरंत स्टॉक होल्डिंग लिमिट को इंप्लीमेंट कीजिए, एंड जो स्टॉक है वेयर हाउसेस के अंदर उसे रिलीज कीजिए ताकि इन्फ्लेशन कंट्रोल हो सके. बट इससे क्या हो रहा है दैट द प्राइवेट प्लेयर इज नॉट रेडी टू इन्वेस्ट इन टू द वेयर हाउसिंग एंड द स्टोरेज इंफ्रास्ट्रक्चर बिकॉज
गवर्नमेंट की ये ईसीए वाली जो नोटिफिकेशन आते ही इन लोगों को बहुत भारी मात्रा में नुकसान हो जाता है. दे गो इनटू लॉसेस. सो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट मस्ट बी चेंज्ड एंड इट मस्ट बी मेड मोर private investment friendly so that we can create the warehousing infrastructure. Warehousing infrastructure is highly important for ensuring good supply chain in our agriculture and doubling the farmers' income. Then farm loan waiver was another important issue regarding the undermining markets. Farm loan waiver यूपी इलेक्शंस के बाद से आज तक हर गवर्नमेंट हर स्टेट गवर्नमेंट के मैनिफेस्टो के अंदर फार्म लोन वेवर की बात करी जाती है. एंड दिस इज अ हाई रीजन कि हमारी इकोनॉमी के अंदर फिस्कल डेफिसिट स्पेशली स्टेट गवर्नमेंट्स का जो फिस्कल डेफिसिट है दैट इज कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग. वो कंट्रोल नहीं हो पा रहा क्योंकि एक पॉपुलिस्ट पॉलिसी फार्म लोन वेवर के तौर पर एग्जिस्ट कर रही है. देन ड्रग प्राइसेस रेगुलेशन, ये इशू बहुत इंपॉर्टेंट है. फार्मा इंडस्ट्री का इशू है. फार्मा इंडस्ट्री आज हमारे एक्सपोर्ट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपके आपको ड्रग प्राइसेस के ऊपर जेन्युइनली क्वेश्चन आ सकता है. आप इसे जरूर प्रिपेयर कीजिए. हम हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर इसकी डिटेल्ड आपको एनालिसिस देंगे. ड्रग प्राइसेस का इशू इतना है कि गवर्नमेंट कंट्रोल्स द ड्रग प्राइसेस थ्रू नेशनल फार्मा प्राइसिंग अथॉरिटी. एंड ये अथॉरिटी जितने लेवल पे प्राइस सेट करती है उतने लेवल पे उनका R&D यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का खर्चा नहीं निकल पाता. That is why the companies are now not investing into R&D of the drugs. वो उन्हीं drugs के R&D में करते हैं जहाँ पे उन्हें अच्छा खासा profit मिलेगा. So this is going against the objective of health for all in our society. इस वजह से ये drug prices की regulation is another policy intervention that is going wrong. इसके लिए हमने देखा कि अच्छा what are the reasons for this? Reasons are first populism, second कि हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है दैट इज अ जनरलिस्ट ब्यूरोक्रेसी, उन्हें जो निटिग्रिटीज होती हैं जो स्पेशलिस्ट एटीट्यूड है वो नहीं है हमारी ब्यूरोक्रेसी में, तो पॉलिसीज उतने अच्छे लेवल की नहीं बन पाती. मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन इज नॉट देयर. डेटा ऑफ द मॉनिटरिंग इज ऑल्सो नॉट अवेलेबल. डेटा अवेलेबल नहीं है. हम पॉलिसीज बना देते हैं, हमारे पास डेटा नहीं होता. हम अपने थॉट के हिसाब से, हमें जो अच्छा लगता है या जो हमें समझ में आता है उसी हिसाब से हम पॉलिसीज बना देते हैं जो कि गलत है. तो ये चीज आप ये वाला जो अंडरमाइनिंग मार्केट्स है इस इशू को आप बहुत मल्टीपल जगहों पे यूज कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक्स, उनके अंदर ये इशू को हाईलाइट करिए. पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था गवर्नमेंट ने पॉवर्टी एलिविएशन के थ्रू लोगों को अपने ऊपर डिपेंडेंट बना दिया. सो दैट वाज आल्सो अनदर बिग प्रॉब्लम. देन यू कैन आल्सो टॉक अबाउट द स्मॉल स्केल इंडस्ट्री ड्वार्फ एंटरप्राइजेस. इनको हमने जब रिजर्वेशन दी तो इन लोगों ने अपने आप को कभी भी डेवलप नहीं किया, मॉडर्नाइज नहीं किया. सो दैट इज अनदर इशू. एंड जब गवर्नमेंट आपसे पूछेगी तो इसके अंदर क्या है, जब आपसे यूपीएससी का बोर्ड पूछेगा कि व्हाट डू यू थिंक इज द सॉल्यूशन फॉर अ प्रॉब्लम, ऑलवेज गो फॉर एन आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशन. आप अपनी तरफ से एक आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशन जरूर देने की कोशिश करें. क्यों? क्योंकि ये जो अंडरमाइनिंग मार्केट्स का ये जो चैप्टर है, दिस चैप्टर इज क्लियरली हाईलाइटिंग दैट द गवर्नमेंट इज लैकिंग पॉलिसी इनोवेशन. गवर्नमेंट लैक्स पॉलिसी इनोवेशन. पॉलिसी इनोवेशन है ही नहीं, गवर्नमेंट के पास कोई नोवेल आइडियाज है ही नहीं. तो उन्हें इस तरीके के ब्यूरोक्रेट्स चाहिए अब जो पॉलिसी इनोवेशन पे काम करें, जो अच्छे नए आइडियाज जनरेट करें. तो आप अगर आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशन देंगे तो आपके इंटरव्यू के अंदर और ज्यादा अच्छे नंबर आने की संभावना है. यू कैन गिव द सॉल्यूशन रिगार्डिंग, सो डज द पॉलिसी इंटेंशन मैटर व्हेन द आउटकम्स आर एडवर्स? ऑलवेज नो. Intention has no significance in a rational and an outcome oriented manner. तो उसके अंदर कोई भी intention का use नहीं होता. Second, technical questions आपसे पूछे जा सकते हैं regarding Essential Commodities Act, Pharma Industry, MSP, Food Security Programs, Farm Loan Waiver. तो इन topics को आप जरूर prepare कीजिए हमारे notes के through. हम आपको इनका डिटेल एनालिसिस देंगे. इकोनॉमिक सर्वे ने भी इसके ऊपर डिटेल एनालिसिस दिया है. आपसे टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं. आप यहाँ पे अभिजीत बैनर्जी का भी नाम लेंगे जिन्हें अभी नोबेल प्राइज मिला है. एंड आप बताएंगे कि सर वी फर्स्ट नीड टू गेट डेटा एंड देन वी नीड टू स्टार्ट रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल्स फॉर द इकोनॉमी, कि क्या चीज काम करती है क्या चीज काम नहीं कर रही है. देन अनदर इंपॉर्टेंट चैप्टर वी कम डाउन टू Creating jobs and growth by specializing to exports in network products.
ये फिफ्थ चैप्टर हो गया हमारा. इसके अंदर बोला गया है कि हम कैसे लेबर इंटेंसिव एक्सपोर्ट्स को प्रमोट कर सकते हैं. लेबर इंटेंसिव एक्सपोर्ट्स क्यों आज भी हमारा क्यों हम इसके ऊपर एम्फसाइज करते हैं, क्योंकि आज भी हमारा जो मेन कंपेटिटिव एडवांटेज है वो है लेबर. हमारे पास इतनी सरप्लस लेबर है कि हम किसी भी चीज को लेबर को यूज करके चीपली उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं, क्वालिटेटिवली प्रोड्यूस कर सकते हैं, एंड वी कैन एक्सपोर्ट इट इन द आउटसाइड मार्केट. सो वॉट इज द स्ट्रैटेजी ऑफ इकोनॉमिक सर्वे? इकोनॉमिक सर्वे इज असेंबल इन इंडिया. बहुत हो गया मेक इन इंडिया. मेक इन इंडिया इज अ ब्रॉडर टर्म, बट असेंबल इन इंडिया इज वन ऑफ द कंपोनेंट्स विद इन द मेक इन इंडिया विच इज गोइंग टू जनरेट लेबर इंटेंसिव एक्सपोर्ट्स फॉर द मार्केट. असेंबल इन इंडिया क्या होता है? आप वर्ल्ड वाइड कंपोनेंट्स परचेज करते हो, रॉ मटेरियल परचेज करते हो. आपको अगर कोई चीज जापान में सस्ती मिलती है, यूएसए में सस्ती मिलती है, वियतनाम में सस्ती मिलती है, वहां से वो रॉ मटेरियल इकट्ठा करते हो, आप उसे इंडिया में लेकर आते हो एंड इंडिया में अपनी लेबर यूज करके उसको जोड़ते हो, उससे फिनिश गुड बनाते हो. फॉर एग्जाम्पल ऑटोमोबाइल, आप इंजन कहीं से लेकर आए, आप सीट कहीं से लेकर आए, ग्लास कहीं से लेकर आए, फिर आपने उसे अपनी इकोनॉमी के अंदर असेंबल किया एंड एक गाड़ी बनाई. उस गाड़ी को आप नाउ एक्सपोर्ट टू द अदर मार्केट्स. इससे क्या होगा कि पहले तो आपके यहां पे जॉब जनरेट हुई. द सेकेंड, व्हेन यू जनरेटेड द जॉब, सेकेंड इज दैट यू स्टार्टेड टू इंक्रीज योर एक्सपोर्ट्स टू द वर्ल्ड मार्केट. ऑफ कोर्स ऑन द वन हैंड योर इंपोर्ट इज आल्सो इंक्रीजिंग, बट दैट इंपोर्ट इज एक्चुअली गुड. व्हाई? बिकॉज यू आर आल्सो इंपोर्टिंग सम टेक्नोलॉजी, यू आर आल्सो इंपोर्टिंग सम न्यू इनोवेटिव आइडियाज, यू आर इंपोर्टिंग सम न्यू ह्यूमन कैपिटल, यू आर इंपोर्टिंग सम नो हाउ. तो इन सब चीजों से आपकी जो प्रोडक्टिविटी होगी इकोनॉमी की वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगी, एंड विच इज अ वेरी गुड थिंग फॉर द इकोनॉमी की हमारे इंपोर्ट्स इंक्रीज होने से हमारी जो कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है, वो बिल्डअप होगी एंड उस चीज से हमारा एक्सपोर्ट भी क्या होगा, इंक्रीज होगा. तो वॉट इज द इकोनॉमिक सर्वे सजेस्टिंग? इट इज सेइंग दैट गो फॉर स्पेशलाइजेशन. आप कुछ कमोडिटीज लीजिए, उन कुछ कमोडिटीज के अंदर ऐसा जादू फैलाइए, इस तरीके से उसको बनाइए कि पूरा वर्ल्ड आपके ही पास आए उस कमोडिटी को खरीदने के लिए. तो ऐसी कौन सी कमोडिटी है जो इंडिया सबसे अच्छी बना सकता है दूसरों से? उसमें हम आते हैं नंबर वन पे, रिगार्डिंग अपैरल्स, रिगार्डिंग शूज एंड फुटवेयर एंड वेरियस अदर लेबर इंटेंसिव प्रोडक्ट्स जो हमारी कॉटेज इंडस्ट्री के अंदर बनते हैं. इसके अंदर हम हमारी कंपेरेटिव एडवांटेज दिखा सकते हैं. सेकेंड इज नेटवर्क प्रोडक्ट्स. इंडिया आज के समय में टेक्नोलॉजी हब बन सकता है अगर वो चाहे तो. तो नेटवर्क प्रोडक्ट्स क्या होते हैं? कंप्यूटर्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिलेटेड हार्डवेयर, इंटरनेट ऑफ थिंग्स रिलेटेड हार्डवेयर, सेमीकंडक्टर चिप्स, जो ESDM होता है वो उससे रिलेटेड काम. तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो वर्ल्ड वाइड आज पूरी डिमांड में है एंड इंडिया उसका हब बन सकता है. लिथियम आयन बैटरीज हो गई, ऐसी चीजें. तो इसके अंदर हमें अपना कंपेटिटिव एडवांटेज रियलाइज करना चाहिए. इससे हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे एंड इससे हमारी एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी. नाउ इकोनॉमिक सर्वे एनालाइज 5 क्वेश्चंस. इकोनॉमिक सर्वे कंपेयर्ड इंडियन मॉडल वर्सेस द चाइनीज मॉडल. दे सेड कि अच्छा चाइना कैसे इतना ग्रो कर गया विद इन द 30 इयर्स, व्हाई डिड चाइनीज इकोनॉमी प्रॉस्पर सो मच वेयर एज इंडियन इकोनॉमी कुड नॉट डू दैट. So first they identified, what were the policy interventions which China brought? So they identified that China's foreign trade policy was very liberal. Second, the FDI policy was also very liberal. The duties and the tax structure, जो बाहर से आप import करते हो, उसका structure ऐसे था that components were negligibly charged. लेकिन जो exports होते थे, जो finished goods import होते थे, उनके ऊपर बहुत high amount of duty होती थी. तो इस तरीके का duty structure. फिर ये identify किया गया कि चाइनीज इकोनॉमी वॉज वेरी वेल इंटीग्रेटेड विद द ग्लोबल वैल्यू चेन्स. उनका ग्लोबल वैल्यू चेन्स में इंटीग्रेशन बहुत स्ट्रांग था, जो कि इंडिया का नहीं है. उनके जो कस्टम्स प्रोसीजर्स थे, पोर्ट प्रोसीजर्स थे, वो बहुत ज्यादा फास्ट थे. एकदम सिंगल विंडो क्लियरेंस मिलती थी और तुरंत काम हो जाता था. तो ऐसी चीजें इंडिया को भी करनी चाहिए. दीज आर द पॉलिसी इंटरवेंशंस. देन दे आइडेंटिफाइड दैट चाइनीज गुड्स वर स्पेशलाइजिंग in few commodities. They identified ki acha this is the thing that is working in the entire world right now and I can specialize in this.
India, on the other hand, was going for diversification, जो कि हमारे लिए काम नहीं किया. Then, is it good for the domestic industry to integrate with GVCs? As we mentioned, अगर आप GVC से connect करते हैं, तो automatically आपके imports बढ़ेंगे, लेकिन साथ ही साथ आपकी capacity, technology भी improve होगी, जिससे आपका exports बढ़ेगा, domestic industry को फायदा मिलेगा. So yes, we should integrate with the GVCs. Then, great potential for the export growth and employment generation. तो ये हमने जैसे बताया, traditional sector में, बायोडाइवर्सिटी रिलेटेड प्रोडक्ट्स में, नेटवर्क प्रोडक्ट्स में, एंड इवन जो हमारा माइनिंग है, मिनरल्स है, रेयर अर्थ मिनरल्स है, उनको एक्सप्लोर करना चाहिए, मिनरल रिलेटेड प्रोडक्ट्स को. देन फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स आर बेनिफिशियल और नॉट. सो आरसीईपी की डिबेट जो अभी चल रही थी, इकोनॉमिक सर्वे ने बताया कि फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स हैव ऑलवेज बीन गुड फॉर इंडिया. फ्री ट्रेड अग्रीमेंट्स, दे हैव गिवन डेटा, दे आर सेइंग कि because our manufactured goods, which were a part of the free trade agreement, the manufactured goods export increased more than the imports increased. That is why free trade agreement is good and India should have joined the RCEP. But now that we have not joined, so we should work on the structural reforms, as we mentioned, just like China did. So, ये crux है. इन्होंने automobile industry की case study दी है. अगर आप पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ लीजिए. वैसे इतनी कोई important नहीं है. उन्होंने बस ये बताया है कि किस तरीके से हमारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री प्रॉस्पर करी बिकॉज ऑफ द इंटीग्रेशन विद द ग्लोबल वैल्यू चेन्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक बिकॉज इंडिया टारगेट कर रहा है कि वो $3 trillion ऑफ एक्सपोर्ट्स जनरेट कर ले विद इन द नेक्स्ट 4-5-10 ईयर्स. तो इस वजह से दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू विच मे बी आस्क्ड फ्रॉम यू. देन आरसीईपी एंड इंडिया इज अ क्वेश्चन दैट मे बी एक्सपेक्टेड, सो वी हैव डिस्कस्ड इट इन अ प्रीवियस वीडियो, यू कैन वॉच दैट. WTO reforms may be asked. आप एक बात हमेशा याद रखना कि WTO reforms में इंडिया की पोजीशन हमेशा ये रही है दैट अगर हमें एक मल्टीलैटरल ऑर्डर चाहिए, रूल्स बेस्ड ऑर्डर चाहिए, सो WTO हैज टू बी रिवाइव्ड. WTO कैन नॉट बी मेड अ डेड ऑर्गेनाइजेशन. हाउ कैन इंडिया इंक्रीज एम्प्लॉयमेंट एंड एक्सपोर्ट्स, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. चाइनीज मॉडल ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ वर्सेज इंडियन ग्रोथ मॉडल, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. यू कैन रीड अबाउट इट इन मच मोर डिटेल थ्रू आवर डॉक्यूमेंट which is available on our website on aspireias.com. Trade war is good or bad for India? How can India take the advantage of the trade war? So, trade war has always been good for India. It has always been good. It was never bad. Yes, of course, we had a few hiccups, but it was always a good opportunity for India, which India could have cashed on. Then, national electronics policy may be asked. These are some technical topics जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं, आपको पता होने चाहिए क्योंकि ये एक पॉलिसी है जो कि आफ्टर 7 years it has been revised, so you must be knowing about it. Then we come down to the next very important chapter, which is the banking system of India. A good nation and a prosperous nation cannot prosper without a good financial services sector, especially good banks. USA, China, Japan, every country, developed country, has a very strong financial services sector. It has very strong banks. For example, Chinese economy alone has 17 of its banks in the top 100 banks of the world. Matlab size se 17 Chinese banks are in the top 100. Whereas India ka, there is only one bank and that too SBI, which is at the 55th position. So, ye dikhata hai ki Chinese economy kitni zyada strong hai in terms of the financial capacity. तो आज जब हमने 1969 एंड 1980 के बाद नेशनलाइजेशन की पॉलिसी लाई एंड उससे हमारा हमने पब्लिक सेक्टर बैंक्स बनाए, तो क्या इस पॉलिसी ने हमें अच्छा रिजल्ट दिया? इकोनॉमिक सर्वे ने आउटराइटली बोला नहीं. इकोनॉमिक सर्वे कहता है कि बैंक नेशनलाइजेशन ने पब्लिक सेक्टर बैंक्स की जो कैपेसिटी थी, उनका जो पोटेंशियल था, उसको बिल्कुल ध्यान नहीं दिया, उन्हें अच्छी तरह डेवलप नहीं किया. आज हमारे पब्लिक सेक्टर बैंक्स हमारे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स से बहुत कम एफिशिएंट है, बहुत कम उनसे केपेबल है. इनफैक्ट उनकी इतनी भी कैपेसिटी नहीं है कि वो एक बहुत बड़े मर्जर को या फिर एक बहुत बड़ी एक्विजिशन को फंड कर सके. आज हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हमें NBFCs या आउटसाइड सोर्सेज पर रिलाई करना पड़ता है क्योंकि हमारे बैंक्स उतने डेवलप नहीं है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर इन्वेस्ट कर सके. तो बैंक्स को डेवलप करना बहुत जरूरी है अगर इंडिया को इकोनॉमिक पावर हाउस बनना है. तो बैंकिंग रिफॉर्म्स आप जरूर रिवाइज कीजिए क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे ने कोई नई बात नहीं बोली. उसने कहा कि गवर्नमेंट ने 1991 से लेकर आज तक
30 ईयर्स के अंदर कोई भी बैंकिंग रिफॉर्म सीरियसली इंप्लीमेंट नहीं करे हैं. तो आज सीरियस होके हमें बैंकिंग रिफॉर्म्स के ऊपर विचार करना चाहिए. इवन द इकोनॉमिक सर्वे इज राइट नाउ कोटिंग रिपोर्ट्स दैट वर इंट्रोड्यूस इन द 1991 नरसिम्हन कमिटी रिपोर्ट 1 1991 में आई थी, जिसका जिक्र अभी भी इकोनॉमिक सर्वे कर रहा है. सो दिस शोज की गवर्नमेंट कितना कंप्लेसेंट है अभी तक. कुछ चीजें हम आपको कीवर्ड्स बता देते हैं, आप इसके बारे में डिटेल पढ़ सकते हैं डॉक्यूमेंट के अंदर. नरसिम्हन कमिटी 1 ने कैमल्स अप्रोच दी थी, उसने 4-tier बैंकिंग सिस्टम बनाने की बात करी थी एंड स्ट्रॉन्ग बैंक्स बनाने की बात करी थी. तो इन चीजों पे हमें ध्यान देना चाहिए एंड इनको प्रमोट करना चाहिए. सेकेंड इज सी रंगराजन कमिटी विच टॉक्ड अबाउट मर्जर्स एंड एक्विजिशन ऑफ द बैंक्स. पीजे नायक कमिटी विच टॉक्ड अबाउट बैंक बोर्ड ब्यूरो एंड द गवर्नेंस रिफॉर्म्स इन द बैंक्स, स्पेशली रिगार्डिंग द होल्डिंग एंड द इंटरफेरेंस ऑफ द गवर्नमेंट. पॉलिटिकल इंटरफेरेंस को कैसे कंट्रोल किया जाए, उसको कैसे एलिमिनेट किया जाए, पीजे नायक कमिटी ने भी एडवाइस दिया था. नचिकेत मोर इज अबाउट फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड द पेमेंट बैंक्स. इन्होंने फर्स्ट टाइम डिफरेंशिएटेड बैंक्स के बारे में बात करी थी. ऑल्दो रघुराम राजन कमेटी ने भी बोला था, इन्होंने भी बोला था. देन उर्जित पटेल कमेटी विच टॉक्स अबाउट द मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी एंड द आरबीआई रिफॉर्म्स. देन सुनील मेहता कमेटी विच इज अ वेरी रीसेंट कमेटी इन 2018 प्रोजेक्ट सशक्त, जिसके अंदर इन्होंने बताया कि किस तरीके से हम एनपीए क्राइसिस के ऊपर काम कर सकते हैं, कैसे हम इनसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड को यूज करके बैंक्स का जो पैसा अटका हुआ है उसे रिवाइव कर सकते हैं. देन ज्ञान संगम 1, 2, 3, दिस इज कोटेबल इन द कंक्लूजन. हमेशा आप वे फॉरवर्ड में ज्ञान संगम 1, 2, 3 एंड मिशन इंद्रधनुष के बारे में बोल सकते हैं, क्योंकि अभी भी ये उतने ही एप्लीकेबल है जितने आज से 2-3 साल पहले थे. ज्ञान संगम 1, 2, 3 इज द बैंकिंग रिट्रीट, जहां पे उन्होंने आइडियाज दिए टेक्नोलॉजी केपेबिलिटी का, गवर्नेंस रिफॉर्म्स का, नॉन पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का एटसेट्रा. एंड मिशन इंद्रधनुष इज अबाउट द ABCDEFG ऑफ द बैंक. तो इनके बारे में जरूर पढ़िएगा डॉक्यूमेंट के थ्रू एंड इन्हें इनके पॉइंट्स हमेशा याद रखिएगा कि ये क्या कहते थे. उत्कर्ष विजन ऑफ 2022 रिगार्डिंग द सुपरविजन रिफॉर्म्स इन आरबीआई. आरबीआई का उत्कर्ष विजन आया है अभी हाल ही में 2019 में आया था, इसे भी जरूर पढ़िएगा. एंड व्हाट इज द इकोनॉमिक सर्वे सजेस्टिंग नाउ. इकोनॉमिक सर्वे ने 3 नई चीजें बताई है रिगार्डिंग द बैंक. तो उन्होंने कहा कि क्रेडिट एनालिटिक्स यूज करना चाहिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, बिग डेटा एनालिटिक्स जैसे चीजों को हमें यूज करके बैंक्स को और ज्यादा एडवांस बनाना चाहिए, ताकि क्रेडिट वर्दीनेस जो चेक होता है जब आप लोन लेने जाते हैं तो आपका क्रेडिट वर्दीनेस चेक होता है कि आप क्या इस लोन के काबिल है या नहीं है. सो दैट क्रेडिट वर्दीनेस चेक शुड बी डन यूजिंग टेक्नोलॉजी. योर एंटायर हिस्ट्री शुड बी चेक्ड. आपका सारा डेटा एक तरफ आना चाहिए एंड ये देखा जाना चाहिए कि आप कितने रेगुलर हैं अपनी लोन की कमिटमेंट्स में. सेकेंड इज टू प्रमोट द फिनटेक फर्म्स. अभी अगर आप एक सक्सेसफुल केस स्टडी पढ़ना चाहते हैं तो जरूर पढ़िएगा रिगार्डिंग सचिन बंसल, हु वाज द फॉर्मर सीईओ ऑफ एग्जीक्यूटिव चेयरमैन ऑफ फ्लिपकार्ट. उन्होंने अभी रिसेंटली एक नवा टेक्नोलॉजीज में इन्वेस्ट किया है, तो इनका आप केस स्टडी पढ़ सकते हैं विच इज अ वेरी गुड केस स्टडी रिगार्डिंग हाउ फिनटेक इज टेकिंग ओवर द ट्रेडिशनल बैंकिंग सेक्टर. थर्ड इज योर ईसॉप ऑप्शन. ईसॉप्स क्या होते हैं कि एम्प्लॉयज जो है बैंक्स के वो समझते हैं वो 10,000 की नौकरी करते हैं लेकिन वो 1.5 करोड़, 200 करोड़ इस तरीके के लोन्स को सैंक्शन करते हैं. तो कहीं ना कहीं ये जो इनइक्वालिटी की फीलिंग आती है उनके मन में कि मैं भी थोड़ा सा कमा लेता हूं इसमें से, उस चीज को कर्व करने के लिए इकोनॉमिक सर्वे कहते हैं कि उन्हें परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव दिए जाने चाहिए, ताकि उनके मन में जो ये लालच आता है उस चीज को हम खत्म कर सकें. So what are the questions that may be asked from you in this chapter? Banking sector reforms are pending for long. What are the key hurdles? You can talk about the various hurdles. Ki banks ready nahi hai, technology utne level pe nahi hai, political will nahi hai, RBI is not having control over the public sector banks and abhi bhi corruption hai, nexus hai. Is tarike ke aap bata sakte hain ki vacancy thi. Abhi peeche ek vacancy ka bahut bada issue tha ki chairman and CEO ki position pe public sector banks mein there were 22 vacancies. To uske baare mein aap discuss kar sakte hain. Then privatization. Should we privatize the banks? You will say that maybe sir, but it is not a potent strategy. Why? Yes, मैं आप बताएंगे कि private जो है वो ज़्यादा capable है, modernized है, human resource को अच्छी तरह utilize करता है. But no, because sir वो infrastructure में नहीं invest कर सकता, वो risky projects में invest नहीं करेगा, socio-economic projects में नहीं करेगा, strategic projects में invest नहीं करेगा.
एंड इससे हमारा जो नेशन का सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का ऑब्जेक्टिव है वो कहीं ना कहीं डाइल्यूट हो जाएगा. इसलिए सर बैंक्स को पूरी तरीके से प्राइवेटाइज नहीं करना चाहिए. ज्ञान संगम 1, ज्ञान संगम 2, ज्ञान संगम 3 एंड मिशन इंद्रधनुष जैसी चीजों को इंट्रोड्यूस करके बैंक पब्लिक सेक्टर बैंक को ही और ज्यादा मॉडर्नाइज करना चाहिए. Why is robust banking system needed? Because we are a growing country. हमारा demographic dividend बहुत अच्छा है. हमारा economic powerhouse बनने के लिए हमारा potential बहुत अच्छा है. हम लोगों के पास अभी digital India का एक बहुत अच्छा मौका है that we can include people, financial inclusion कर सकते हैं लोगों का and हमारी जो economic growth है वो बहुत अच्छी है. तो इस वजह से एक robust banking system अगर होगा तो हमारी economic growth को और ज्यादा support मिलेगा. Then financial inclusion and banking sector. इसके अंदर आप microfinance institution, SHG bank linkage program के बारे में बताएंगे. And इसके अंदर आप case study दे सकते हैं regarding the Grameen Bank of Bangladesh, जो मोहम्मद यूसुफ ने शुरू किया था for financial inclusion. Then new developments in the sector. जो भी आप current affairs में पढ़ते हैं उसके बारे में जरूर brush up कीजिए. Banking के ऊपर question आना बहुत ज़्यादा important है, especially for those who are related to commerce, economics, etc. Then targeting ease of doing business in India. जैसा कि मैंने बताया कि doing business is a big problem in India. India में business शुरू करने में इतना दिक्कत नहीं आता जितना उसको चलाने में, उसको sustain करने में आता है. तो चार पैरामीटर्स हैं जो इकोनॉमिक सर्वे ने आइडेंटिफाई किए हैं जिसके अंदर हम अभी भी वीक हैं. तो इन पैरामीटर्स के अंदर जो कि वर्ल्ड बैंक की रैंकिंग के हिसाब से अभी भी हमारे वीक हैं. तो फर्स्ट इज स्टार्टिंग विद द बिजनेस. हम बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हमें मल्टीपल लाइसेंसेस, मल्टीपल डेज, बहुत सारी कॉस्ट लगती है. तो वो बहुत सारी कॉस्ट को खत्म करना चाहिए हमें. न्यूजीलैंड का मॉडल इकोनॉमिक सर्वे ने बोला कि जहां पे सिंगल विंडो क्लियरेंस हाफ डे के अंदर क्लियरेंस बन जाती है, कंपनी बन जाती है एंड अपना बिजनेस आप स्टार्ट कर सकते हैं. सेकंड इज पेइंग टैक्सेस. इंडिया के अंदर इतने सारे टैक्सेस हैं, इतने सारे कंप्लायंसेस हैं कि आदमी को पता ही नहीं होता कि कब उसने टैक्स की कंप्लायंस करी है, कब नहीं करी है. पेइंग टैक्सेस इज अ बिग हैसल इन इंडिया एंड इवन द टैक्स रेट्स आर सो हाई. सो व्हाट इज द नीड दैट वी नाउ फॉलो द लाफर कर्व स्ट्रेटजी. टैक्स रेट्स को ऑप्टिमाइज करना चाहिए. जो ई टैक्स या ई असेसमेंट जैसी चीजें हैं उसको प्रमोट करना चाहिए. टैक्स के अंदर प्री फिलिंग ऑफ द टैक्स रिटर्न्स ताकि लोगों को कम से कम टाइम लगे टैक्स पेमेंट का. तो प्री फिलिंग ऑफ द इनकम टैक्स रिटर्न्स, इस तरीके के रिफॉर्म्स आने चाहिए. इवन जीएसटी वगैरह से रिलेटेड रिफॉर्म्स आने चाहिए ताकि हम टैक्स कंप्लायंसेस को इजियर बना सके एंड टैक्स बेस को इंक्रीज कर सके. द नंबर 3 इज रजिस्टरिंग ऑफ द प्रॉपर्टीज. इंडिया के अंदर प्रॉपर्टी को रजिस्टर करवाने में बहुत टाइम लगता है एंड इवन द प्रोसेस इज वेरी डिफिकल्ट. डिजिटलाइजेशन ऑफ द लैंड रिकॉर्ड्स नहीं है एक तो, एंड इवन द करप्शन इज अलॉट देयर क्योंकि डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज जहां पे भी आप जाते हैं म्युनिसिपल अथॉरिटीज के अंदर पटवारी के पास, वहां पे उसके पास रिकॉर्ड ही नहीं होता. तो वो आपसे घूस खाता है उसके बाद रिकॉर्ड करता है. सो दैट इज अ बिग प्रॉब्लम एंड दिस शुड बी कर्व्ड. रजिस्टरिंग ऑफ प्रॉपर्टीज, इसके लिए भी न्यूजीलैंड का मॉडल उन्होंने बताया था. एंड इसके लिए जो सबसे ज्यादा चीज जरूरी है दैट इज डिजिटल लैंड रिकॉर्ड्स. सेकंड, फोर्थ इज कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट. कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट क्या होता है कि आज अगर आपके आपका कोई बिजनेस डिस्प्यूट होता है आपको कम से कम नहीं तो 3 साल लगते हैं उस बिजनेस डिस्प्यूट को फर्स्ट लेवल पे सुलझाने के लिए. इवन एट द लोकल कोर्ट आपको 3 साल कोर्ट के चक्कर काटने पड़ते हैं. गो बैक एंड फोर्थ एवरी डे एंड इट इज अ बिग हैसल इन इंडिया. वेर एज इन न्यूजीलैंड इट ओनली टेक्स यू अबाउट 1 ईयर और लेस देन 1 ईयर टू सॉल्व अ डिस्प्यूट. सो कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट हैज टू बी मेड इजी. How can we make it easy? Through alternative dispute redressal mechanism. मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप alternative dispute redressal mechanism को अच्छी तरह पढ़े. NALSA and SALSA and DALSA, all these types of authorities, arbitration के बारे में पढ़े क्योंकि ये आज के judicial reforms का बहुत बड़ा हिस्सा है. Then another thing that they talked about was density of legislation and statutory compliances. Economic survey says that there are about 6,796 compliances which a manufacturing firm has to do and there are more than 27 types of licenses which are needed by a restaurant to open. Whereas to get a firearm, आपको एक गोली खरीदने के लिए केवल 19 लाइसेंसेस लगते हैं. तो आप देख सकते हैं कितनी डिस्पैरिटी है यहाँ पे. 27 एक रेस्टोरेंट खोलने के लिए और एक फायरआर्म लेने के लिए सिर्फ आपको कितना टाइम लगता है, 19 लाइसेंसेस लगते हैं. सो यू कैन सी द डिस्पैरिटी एंड द
unnecessary legislations that are there. Then third thing that they talked about was trading across the borders and how can we reform the port procedures. हम अपने ports को कैसे reform कर सकते हैं, customs procedures को कैसे reform कर सकते हैं ताकि हम better export कर सकें, better imports कर सकें. तो इसके अंदर इन्होंने बोला कि airports, इंडिया के एयरपोर्ट प्रोसीजर तो अच्छे हैं बट सी पोर्ट प्रोसीजर बहुत बुरा है, तो हमें अपने सी पोर्ट प्रोसीजर्स को एयरपोर्ट की क्वालिटी का बनाना चाहिए. दिस इज द मेजर सजेशन. द केस स्टडीज यू कैन रीड इन द डॉक्यूमेंट विच वी विल अपलोड. देन अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इज एनबीएफसी सेक्टर. एनबीएफसी सेक्टर के अंदर द फर्स्ट, इफ यू आर नॉट अ कॉमर्स स्टूडेंट, इफ यू आर नॉट एन इकोनॉमिक स्टूडेंट या फिर आपका एनबीएफसी सेक्टर में कभी कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो ये टॉपिक आपके लिए शायद उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना दूसरे लोगों के लिए है. तो आपको जो मेन इशू समझना है वो ये है कि INFS एंड DHFL इनके अंदर क्या इशू हुआ था. INFS का डिस्प्यूट ये था कि INFS ने बैंक से पैसा लिया फॉर 2 to 3 months. They took money from the banks for 2 to 3 months only, whereas they lent further in the infrastructure sector for 25 to 30 years. Now, around September, in the month of 2018, you will know that ki hamari growth rate bahut slow ho rahi thi and banks ke upar bahut pressure tha ki unhe apni liquidity ko control karna padega. Even prompt corrective action jaise steps aa chuke the. To is wajah se banks ne ye paisa inko dene se band kar diya. अब इन्होंने आगे तो कमिटमेंट कर रखी है एंड इनके पास कोई पैसा नहीं आ रहा पीछे से, तो INFS की सारी जो पेमेंट्स थी उसके अंदर इसने डिफॉल्ट कर दिया. इसने कम से कम नहीं तो लाखों करोड़ों का, लैक्स ऑफ करोड़ ऑफ मनी वॉज लॉस्ट एंड दिस लेड टू अ लिक्विडिटी क्रंच इन द मार्केट. इवन INFS ने म्यूचुअल फंड से पैसा उठाया एंड इन म्यूचुअल फंड्स को भी पैसा वापस नहीं किया, तो म्यूचुअल फंड्स की भी पूरी की पूरी जो लिक्विड डेट म्यूचुअल फंड्स थे हमारे, वो पूरी की पूरी इंडस्ट्री नीचे चली गई. इवन जो हमारा एनबीएफसी सेक्टर था वो भी कंप्लीटली डिक्लाइन हो गया. तो दैट इज अनदर इशू रिगार्डिंग द INFS. एंड DHFL में भी ऑलमोस्ट सिमिलर केस था बट DHFL वॉज मोर ऑफ अ फ्रॉडुलेंट केस, तो वो उसके अंदर फ्रॉड था. अब इसके अंदर जो क्वेश्चन आपके पास आ सकते हैं, दोज आर व्हाट इज शैडो बैंकिंग सिस्टम. शैडो बैंकिंग इज no or less regulated banking sector. जो banks के ऊपर कम regulation होती है उसे shadow banking बोलते हैं. What is health score index? ये economic survey के अंदर एक नया index आया है, उसके बारे में पढ़ सकते हैं हमारे document के through. Risks involved in the NBFC sector. So there are 3 major risks. Asset liability mismatch, जैसे कि हमने बताया है कि short term का पैसा लेकर आ रहे हो लेकिन long term के लिए lend कर रहे हो, तो ये asset liability mismatch है. रोल ओवर रिस्क. रोल ओवर मतलब कि आप बैंक से हर 2-3 महीने में आपको नया पैसा मिल रहा था लेकिन अचानक से बैंक से वो पैसा देने से मना कर दिया, दैट इज रोल ओवर रिस्क. कि अब बैंक अगर मना कर दे तो वो एक रिस्क हो गया. देन इंटरकनेक्टेडनेस रिस्क. इंटरकनेक्टेडनेस रिस्क इज दिस म्यूचुअल फंड वाला, कि म्यूचुअल फंड से आपने पैसा ले रखा था, अब म्यूचुअल फंड को भी आपने पैसा वापस नहीं किया, तो ये इंटरकनेक्टेडनेस रिस्क हो गया कि आपके कारण म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में भी स्लो डाउन आ गया. Then difference between retail NBFC and housing finance company. This is important because ये ही major issue है. DHFL and INFS are dealing in this only. Then what is the importance of NBFC for socio-economic development? So socio-economic development में NBFC is a major player क्योंकि MFIs जो microfinance institutions है वो भी NBFC है, peer-to-peer lending भी है, crowdsourcing भी है, सारी चीजें NBFC में आती हैं. Then we can talk about the next chapter, which is privatization and wealth creation. Privatization, disinvestment, जैसा कि अभी recently एक बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है, BPCL, that is Bharat Petroleum Company Limited, को government ने disinvest कर दिया completely, 53% stake sell कर दिया. तो people are saying कि why did you sell off your profitable venture? Why did you sell off your family silver? जिसको BPCL को family silver बोला गया है, तो आपने क्यों उसे बेच दिया? What is the loss to the government? Loss is dividend, future taxes, capital gains. ये सारे government ने छोड़ दिए. Even the strategic assets which BPCL was owning. तो ये सारा loss हो गया government को. Government को gain क्या हुआ? Gain इतना हुआ कि it gained about a premium. उन्हें एक premium मिला. प्रीमियम का अमाउंट मेरे को ध्यान नहीं है, वो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन उन्हें सिर्फ एक प्रीमियम मिला. उन्हें गेन्स मिले जो उन्होंने
अपनी 620 करोड़ की उन्होंने कोई इन्वेस्टमेंट करी थी उसके ऊपर बहुत ज्यादा गेन मिला, लेकिन ये शॉर्ट टर्म गेन है. बट इकोनॉमिक सर्वे इंस्टेड ऑफ टॉकिंग अबाउट द होल पिक्चर, इट इज ओनली टॉकिंग अबाउट दैट डिसइन्वेस्टमेंट हैज ऑलवेज लेड टू इंक्रीज्ड शेयर होल्डर वेल्थ. उन्होंने बोला कि हमेशा जब भी डिसइन्वेस्टमेंट होता है तो प्राइवेटाइजेशन से शेयर होल्डर्स की वेल्थ इंक्रीज होती है. तो लॉस मेकिंग पीएसयूज को अगर आप डिसइन्वेस्ट करते हो तो ठीक है, अनलेस एंड अंटिल वो आपकी स्ट्रेटेजिक या नेशनल सिक्योरिटी को हार्म नहीं करता तो उन्हें कर देना चाहिए, क्योंकि वो एनीवेज इट इज अ लॉस टू द टैक्स पेयर मनी. बट व्हेन यू आर गिविंग अवे योर प्रॉफिटेबल वेंचर्स देन यू हैव टू बी वेरी केयरफुल कि चलो आज तो मैंने अपना फिस्कल डेफिसिट कंट्रोल कर लिया, बट वॉट अबाउट द सेम फिस्कल डेफिसिट इफ इट अराइजेज इन द फ्यूचर, हाउ एम आई इन अ कंडीशन टू मीट दैट गैप. तो ये चीज गवर्नमेंट को ध्यान रखनी चाहिए. तो उन्होंने कंपैरिजन किया HPCL विच इज अ गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटी, इट हैज लेस वैल्यू देन BPCL, BPCL हैज मोर वैल्यू. तो इकोनॉमिक सर्वे तो कहता है कि हाँ इट इज गुड टू डिसइन्वेस्ट, कर देना चाहिए था. बट आप एक रैशनल व्यू ले सकते हैं, आप मल्टीपल डिमेंशन पे सोच सकते हैं, बिकॉज इकोनॉमिक सर्वे इज नॉट अ गॉड्स डॉक्यूमेंट या फिर वो भगवान का शब्द नहीं है, वो बस एक ओपिनियन है जो कि गवर्नमेंट की है. देन एवोल्यूशन ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी इन इंडिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है. ये दोनों वॉल्यूम्स में इस बार ये डिस्कस हुआ है, टू वॉल्यूम्स में ये आया है. आपको ब्रॉडली मैं बता देता हूं कि पहले 1991 में हमारा जो डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी थी दैट वाज ओनली सेल द माइनॉरिटी स्टेक, कि आप 10% बेच दिया, 15% बेच दिया, इससे ज्यादा नहीं. सेकेंड हमारी पॉलिसी आई रिगार्डिंग स्ट्रैटेजिक सेल, यानी कि आपने 50% से ज्यादा स्टेक सेल कर दिया एंड साथ ही साथ आपने गवर्नमेंट का कंट्रोल भी प्राइवेट प्लेयर को दे दिया. थर्ड हमारी पॉलिसी आई रिगार्डिंग कि मैंडेटरी लिस्टिंग, आप मैंडेटरीली पीएसयूज को लिस्ट करवाइए, उसके अंदर 10% का शेयर पब्लिक को दीजिए. अब वो 10% से इंक्रीज होकर 25% हो गया एंड पिछले बजट में आई थिंक 35% तक इंक्रीज करने की बात चल रही थी. उसके बाद द न्यू पॉलिसी इन टर्म्स ऑफ ETF दैट इज एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स भारत 22, ये एक नई स्ट्रेटेजी है. बाय बैक ऑफ द शेयर्स दैट इज ऑल्सो अनदर वे ऑफ डिस इन्वेस्टिंग. द न्यू मैकेनिज्म इन टर्म्स ऑफ योर एसेट मोनेटाइजेशन. एसेट मोनेटाइजेशन क्या होता है कि मान लीजिए रेलवे के पास एक्सेस लैंड है तो आपने रेलवे का थोड़ा सा लैंड प्राइवेटाइज कर दिया. टोल ऑपरेट ट्रांसफर, ये जो नया मॉडल है दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ एसेट मोनेटाइजेशन. देन अनदर इंपॉर्टेंट पार्ट इज कि आप एक PSU से ही दूसरी PSU को अक्वायर करवा लीजिए. फॉर एग्जाम्पल LIC अक्वायरिंग शेयर्स इन IDBI, दैट इज ऑल्सो टाइप ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट को पैसा मिल जाता है. एंड अ न्यू मैकेनिज्म इन द फॉर्म ऑफ ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म हैज कम अप एंड दिस ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म सेज दैट वी कैन स्पीड अप द डिसइन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिसीजंस, कि बार बार हमें CCEA दैट इज इकोनॉमिक अफेयर्स कमिटी के पास नहीं जाना पड़ेगा, हम एक एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ पीपल को ही वो डिसीजन मेकिंग पावर देते हैं. Then economic survey is also discussing about the Singapore model, which is nothing but the PJ Naik model of banking, जहाँ पे उन्होंने बोला था कि non-operating financial holding company जैसे होती है तो वो ही सारे public sector banks में government का share hold करेगी and इस non-operating financial holding company को government control करेगी. So similarly in Singapore एक Temasek holding करके company है जिसके पास government की ownership है and जो government के behalf पे बाकी entities को control करती है. इससे political interference कम होती है and private people also get an opportunity to manage the पब्लिक अंडरटेकिंग. तो ये एक अच्छा मॉडल है. दूसरा मॉडल उन्होंने UK मॉडल बताया जो कि इंडिया अभी फॉलो कर रहा है, जिसके अंदर UK ने सारी अपनी एंटिटीज को प्राइवेटाइज कर दिया था. ये दो मॉडल्स के बारे में इकोनॉमिक सर्वे ने बात करी है, इनके बारे में आप पढ़ सकते हैं हमारे डॉक्यूमेंट के थ्रू. मूविंग ऑन, इस चैप्टर से आपको किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं आप जरूर उनके ऊपर अपना ओपिनियन डेवलप कीजिए. एवोल्यूशन ऑफ पॉलिसी, मैकेनिज्म ऑफ डिसइन्वेस्टमेंट एंड हाउ द प्रोसीजर यूज, यू कैन फाइंड दिस इन द इंडिया ईयर बुक. देन व्हाट डू यू फेवर, पब्लिक और द प्राइवेट, यू विल बी वेरी ऑब्जेक्टिव इन दिस. देर इज नो क्लियर आंसर, आप उन्हें बताएंगे कि सर देर इज नो ब्लैक एंड व्हाइट, देर इज ऑलवेज अ ग्रे एरिया, बट इट इज ओनली you have to decide कि अच्छा इस situation में what is the best course of action. There may be some problems, there may be some good things, but you have to say कि sir मैं हर situation को individually deal करूँगा case study के basis पे. Then should we privatize all the profitable PSUs? You will say no. PSUs are important for socio-economic welfare of the country. आप इन्हें कभी भी छोड़ नहीं सकते. PSUs हमारे स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, नेशनल इंटरेस्ट, हमारे सोशल वेलफेयर ऑब्जेक्टिव के लिए बहुत जरूरी है. सो वी शुड नॉट प्राइवेटाइज ऑल द प्रॉफिटेबल पीएसयूज.
then what factors will you consider while taking privatization decision? This is a very simple topic, you can prepare yourself. And some international models of disinvestment we have already discussed. India's GDP growth rate, overstated or not? Next chapter, a statistical topic. Iske andar zyada aapki koi opinion nahi puchega kyunki iske andar ye completely statistics oriented hai, economics oriented hai. To agar aap us background se hai to isko achhi tarah prepare kariye, nahi to aapko bas broadly pata hona chahiye ki that government has changed the base year from 2004 to 2012 in the year 2015, and uske baad se we have adopted the UN approved system of national accounts, but this led to the problem that hamari jo growth rate अभी तक सिर्फ 4.8% दिखा रही थी, अचानक से इट इंक्रीज टू 6.2%. तो आप देख सकते हैं कितना मैसिव चेंज आया. आज से पहले कभी भी जब हमने बेस ईयर चेंज किया तो इतना मैसिव चेंज नहीं आया था. इस वजह से स्टैटिस्टिशियंस आर सेइंग दैट यू हैव यूज्ड अ फॉल्टी मेथोडोलॉजी. सो 4.8% से 6.2% हो गई 2013-14 में. मैन्युफैक्चरिंग में जहां पे नेगेटिव ग्रोथ थी वहां से इंक्रीज होकर कितनी हो गई 5.3%. सो एवरीबॉडी इज क्वेश्चनिंग कि आपने मेथोडोलॉजी अच्छी नहीं यूज करी है. मेथोडोलॉजी में आपको पता होना चाहिए दैट द गवर्नमेंट इज नाउ यूजिंग द कंपनीज डेटा फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स पोर्टल एमसीए 21 पोर्टल. वहां पे जो कंपनीज का डेटा अवेलेबल है उसे गवर्नमेंट यूज कर रही है. द डिबेट इज रिगार्डिंग अब डिबेट तो एक तो ये है कि मेथोडोलॉजी की, दूसरी डिबेट जो नई इकोनॉमिक सर्वे के कारण शुरू हुई है दैट इज कि हम इस ग्रोथ रेट को जस्टिफाई करने के लिए किस चीज को यूज करें. तो जो इस चीज को अपोज करते हैं, हु आर अगेंस्ट दिस पर्टिकुलर ग्रोथ रेट, दे आर सेइंग कि इन्वेस्टमेंट तो नीचे जा रही है, क्रेडिट ग्रोथ भी स्लो डाउन हो गई है, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन उतनी है नहीं, तो आप कैसे कह सकते हो कि जीडीपी ग्रोथ रेट इंक्रीज होनी चाहिए. जो लोग इसके फेवर में है, यानी कि इकोनॉमिक सर्वे क्या बोलता है कि हम न्यू फॉर्म्स देखते हैं, हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का यूसेज इंक्रीज हुआ है तो यानी कि ऑटोमेटिकली जीडीपी ग्रोथ रेट बड़ा होगा. बट दिस इज ऑलवेज अ डिबेटेबल टॉपिक एंड आई एम नॉट अ स्टैटिस्टिशियन, तो मैं आपको इसके ऊपर कोई ओपिनियन नहीं दे सकता, बट यू कैन रीड अबाउट इट. डेटा रिलेटेड इश्यूज इन द इंडियन इकोनॉमी, दिस इज अ मेजर डिबेटेबल टॉपिक एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज डेटा के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते. आप इस देश को डेटा के बगैर नहीं चला सकते, नहीं तो क्या होगा, अंडरमाइनिंग मार्केट्स, जो हमने पहले चैप्टर्स में पढ़ा है कि आप इंटरवीन तो कर लोगे लेकिन आपके इंटरवेंशन के नेगेटिव आउटकम्स हो सकते हैं एंड यू विल नेवर नो अबाउट इट. तो डेटा इज अ मेजर इशू एंड डेटा रिलेटेड इशूज हमारी इकोनॉमी में कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं उसके बारे में यू शुड हैव अ स्ट्रेटजी बिकॉज योर ओपिनियन मैटर्स इन दिस केस. वॉट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ डेटा फॉर इकोनॉमी एंड वॉट आर द इंटरनेशनल केस स्टडीज. Do read about this in the document. Then how can we improve the data collection? We can improve through the use of technology, finances, and human resource skilling, human resource development. What are the important attributes of data? 5C approach, comprehensive, complete, correlated, current, and correct data. Comprehensive, yani it should be covering multiple aspects. Complete, yani ki it should be complete in its entirety. Third, correlated, the data of different departments should be able to talk to each other. Then current matlab aaj ka data hona chahiye, aisa nahi ki aap 2011-12 ke data ke basis pe hi decisions le rahe ho, aaj ke data pe decisions lo. Then correct, it should be correct, the data should be correct, it should not be false. What are the data collection agencies and their issues? Is the merger of CSO and NSSO good? Iske liye Hindu ka ek bahut acha article hai jo hum अपने डॉक्यूमेंट में पब्लिश करेंगे, आप उसे पढ़ सकते हो. इट गिव्स यू कंप्लीट एनालिसिस. द ओनली थिंग इज दैट वी शुड वर्क ऑन द फाइनेंसेस, टेक्नोलॉजी एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट इन ऑर्डर टू इंप्रूव द सर्वे क्वालिटी एंड द डेटा कलेक्शन. बस ये इस चैप्टर में था. नेक्स्ट चैप्टर 11 जो है, इट इज अ वेरी टॉक्ड अबाउट इशू बट वी डोंट फाइंड इट वेरी यूजफुल. थालीनॉमिक्स, इट्स इकोनॉमिक्स ऑफ द फूड प्लेट. द ओनली थिंग दैट यू मे बी आस्क्ड इन दिस इज फूड इन्फ्लेशन एंड फूड इन्फ्लेशन रिलेटेड प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन. ये थालीनॉमिक्स ओनली टू मेक इट मोर कॉमन मैन फ्रेंडली, लेकिन इसके अंदर सिर्फ एंड सिर्फ डेटा दे रखा है, किसी तरीके का कोई ऐसा कोई खास एनालिसिस नहीं है. बट हाँ, कुछ क्वेश्चन आंसर हुए हैं. हैज थाली बिकम मोर अफोर्डेबल? So they're saying yes, after 2015-16 to buy a thali. Thali matlab ki jo ek normal aap ghar ke andar apna khana khate hain jiske andar dal, chawal, sabji, roti hoti hai, to usko purchase karne ke liye kitna rupiya lagta hai? So they've said that yes, after 2015-16 it has decreased, but in 2019-20 it has increased. Has food inflation in the price increased or decreased? To humne discuss kar liya. Vegetarian mein
ज्यादा डिक्रीज हुआ है, नॉन वेजिटेरियन में भी डिक्रीज हुआ है, सेम अक्रॉस ऑल स्टेट्स एंड रीजंस. तो यस द ट्रेंड इज द सेम बट क्वांटम इज डिफरेंट. नॉर्थ के अंदर थोड़ा सा कम हुआ है, साउथ में थोड़ा सा ज्यादा हुआ है, इस तरीके से डिफरेंशिएशन है. देन व्हाट इज मोर कॉस्टली, तो सीरियल्स, वेजिटेबल्स, पल्सेस. तो सीरियल्स बहुत ज्यादा कम हुए हैं बिकॉज ऑफ कोर्स द पीडीएस, द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम एंड द नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट. एंड वेजिटेबल्स एंड पल्सेस, ये सारी चीजें थोड़े थोड़े अमाउंट में कम हुई है. सो दैट इज अबाउट the first volume of economic survey. I hope you understood the economic survey well and you like this video. I know that it is too long, but I hope that you will derive maximum benefit out of it. If you liked it, please like it, comment on it, and do tell us, give us a feedback, because your feedback is very important for us to improve our quality. Even you should subscribe to our channel, because when we will upload the next volume, it will help you and you can revise your entire economic survey through us. Also share it maximum with your friends, because that is the only way that we can reach out to maximum people and help you in your final lab, because we understand that this is a very important step for you and we want to be with you in this step. Thank you so much. Have a nice day. Jai Hind. Padhte rahiye, padhate rahiye, khyal rakhiye, khush rahiye, positive attitude rakhiye apne paas, and zarur apne videos ko, apne cheezon ko bahut mazboot banaiye. You will definitely crack this year. Thank you so much. Jai Hind.